ये ट्रक किसका है? हमारी मैम, हम कैटरिंग वाले हैं। ड्राइवर कहाँ है? ड्राइवर तो पी के लुढ़क गया मैडम। ओह, तुम में से कोई ट्रक चला लेता है? ये लोग बैलगाड़ी नहीं हाँक सकते, ट्रक कहाँ से चलाएंगे? और तुम? हम तो मैडम अनाड़ी खिलाड़ी हैं। एक ही बार स्टीयरिंग पकड़ी थी, अपनी आइटम पे चढ़ा दी, ससुरी भाग गई, आज तक लौटी नहीं है।